दर्द हो रहा है। आपको थेरेपी दी है कायरोप्रैक्टिक द्वारा, जो आपको अब कैसा महसूस हो रहा है? मुझे बहुत रिलैक्स फील हो रहा है और थोड़ा गुड फील भी हो रहा है। अच्छा लग रहा है आपको? बहुत अच्छा लग रहा है। ट्रीटमेंट लिया, आपको कैसा लगता है? मुझे बहुत अच्छा लगा है। अब बैक में दर्द है तुम्हारे? नहीं। नेक में वगैरह कहीं नहीं है? नहीं। अब आप खुश हैं? हाँ। थैंक यू। कोई दवा तो नहीं खिलाई आपको? नहीं। विदाउट दवा की? या ठीक है। और थैंक यू। इसे तोड़ दो, नहीं लगी हुई है? पेट भी खराब रहता है आपका? नहीं, पेट अच्छा नहीं रहता। पेट अभी खराब हुआ है, शादी हाँ में गए थे हाँ। परसों। नहीं, फेस खराब नहीं होता आपका? पेट का थोड़ा डाइजेस्टिव सिस्टम की प्रॉब्लम है। अच्छा। बस बस। बस देखो, यहाँ तो नौरी कर दी। नहीं, नहीं चटक रहा। छोड़ो, धीरे से। ये हार्ड है? ये नहीं। रिलैक्स होगा? खुदगुदी हो रही है यहाँ पे। नहीं। मतलब छोड़ो। बस ऐसे सीधे करो। बस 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 बस। बस ऐसे थोड़ा नीचे आओ, ऊपर आओ, बस बस।
बैग ले आओ। बस। Lihat bagus. Bagus. हो रहा है। आपको थेरेपी दी है कायरोप्रैक्टिक द्वारा, जो आपको अब कैसा महसूस हो रहा है? मुझे बहुत रिलैक्स फील हो रहा है और थोड़ा गुड फील भी हो रहा है। अच्छा लग रहा है आपको? बहुत अच्छा लग रहा है। यहाँ आपको किससे पता चली थी यहाँ के लिए? मुझे मेरी दीदियाँ मुझे इनसे पता चली थी। अच्छा, आपने ट्रीटमेंट लिया, आपको कैसा लगता है? मुझे बहुत अच्छा लगा है। अब बैक में दर्द है तुम्हारे? नहीं। नेक में वगैरह कहीं नहीं है? नहीं। अब आप खुश हैं? हाँ। तो आपको अच्छा लगा तो आप धन्यवाद कहें या गुड कहें? थैंक यू। कोई दवा तो नहीं खिलाई आपको? नहीं। विदाउट दवा की? या। ठीक है। और क्या मैं आप पूछ रही थी, मैं इस वीडियो माध्यम से बता रहा हूँ, जैसे लंबाई बढ़ाने के लिए पूछ रही थी। हाँ। मोबाइल पे भी पूछा था। लंबाई बढ़ाने के लिए सोयाबीन की चीज़ें खाई जाती हैं, और जितना तुम उछल कूद करोगी, जैसे रस्सी कूदना या एक्सरसाइज करना या किसी चीज़ को पकड़ के लटकना, उससे करने में लंबाई बढ़ती है। ठीक है, बहुत बहुत थैंक यू। हाँ। थैंक यू।